नमस्कार दोस्तों, अगर सूखी खाँसी से आप परेशान हैं, तो अपना शॉर्ट पूरा देखें। सीतोपलादी चूर्ण आपको दिख ही गया है दोस्तों। सूखी खाँसी में काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देता है सीतोपलादी चूर्ण। इसके साथ ही आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, सीतोपलादी चूर्ण को आपको लेना है 2 से 5 ग्राम और शहद के साथ। शहद के साथ सुबह-शाम आप इसको ले सकते हैं। साथ ही जो हल्दी वाला दूध है, वो भी आपकी सूखी खाँसी में काफ़ी मदद करेगा और लवंग आदि बटी, वो भी 1-1 गोली सुबह